नमस्कार। मेरा डॉक्टर मोहित सिन्हा है और मैं आरएमओ संस्थान लखनऊ में ईएनटी में आश्रित प्रोफेसर पद पे काम कर रहा हूँ। मेरा एक ट्रेनिंग है स्लीप सर्जरी में सिंगापुर से और मेरा ट्रेनिंग है स्लीप मेडिसिन में मित्रा से। और मेरा एरिया ऑफ इंटरेस्ट नोज और स्लीप एपनिया और खराटे बीमारी है। ये लेक्चर को लेने का मतलब मेरा उन मरीजों के बाद से संबंध बनाने के लिए है और उनको थोड़ी अवेयरनेस करने के लिए है कि ये जो बीमारी है ये हमारे अभी समाज में एक महामारी का रूप धारण कर चुकी है। लेकिन इसके बारे में लोगों को जानकारी नहीं है और इनफैक्ट मैं तो ये कहूँगा कि डॉक्टर भी कम जानकार हैं इसके बारे में। और अभी तक पुरानी से इसका इलाज चल रहा है और मैं लोगों को इसमें जो इलाज के नए आयाम हैं उनसे भी अवगत कराना चाहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो बेसिकली देखिए, खराटे और स्लीप एपनिया, खराटे इस बीमारी का एक आयाम है। कहने का तात्पर्य ये है कि जिनको भी ये बीमारी होती है उन व्यक्तियों में खराटे जो है अमूमन मिलते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि जिसको खराटे है उसको बीमारी है। ये दो एक अलग चीजें हैं। खराटे जो है हर व्यक्ति को आ सकते हैं जब हम थके होते हैं या मदिरा पान करते हैं या फिर गहरी नींद में होते हैं तो खराटे एक नॉर्मल व्यक्ति को आ सकते हैं। लेकिन जब ये खराटे हफ्ते में 4 बार, हम दिन में 4 बार से ऊपर आए, बहुत तेज आए, इतने आए कि जो है आपके साथ में सोने वाले व्यक्ति जो है उसकी नींद खुल जाती है, तो ये एक संकेत है कि हाँ भाई, आपके सांस की नली बंद हो रही है, इसमें अवरोध हो रहा है और इसके कारण जो समस्या उत्पन्न हो रही है उससे आपको बचने के लिए उपाय सही समय पे करने पड़ेंगे। तो आइए देखते हैं। इस लेक्चर में मैं बीमारी का परिचय, इसके बारे एपिडेमियोलॉजी, दैट इज कितने लोग इफेक्ट होते हैं इंडिया में, कैसे होती है और इसमें पेशेंट क्या बताता है और इसका डायग्नोसिस कैसे किया जाता है और अंत में इसका जो है हम लोग कैसे मैनेजमेंट करते हैं। ये लेक्चर खाली अभी जो लेक्चर है हम लोग ये बताने की कोशिश करेंगे कि बीमारी क्या होती है। तो ये होती क्या है? तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, देखिए नींद में बहुत लोगों को विकार होते हैं। आप लोगों ने वो मूवी देखी होगी जिसमें दीपिका पादुकोण, मुझे याद है दीपिका पादुकोण मैडम जो है, दीपिका पादुकोण जी जो है शाहरुख खान को लात मार देती है। तो सीन हम सबकी मेमोरी में होगा, नहीं तो स्लाइड के बाद मैं रिप्ले करने की कोशिश करूंगा। तो ये भी एक नींद में एक विकार का उदाहरण है। तो स्लीप एपनिया भी एक नींद का विकार है जिसमें कि आदमी को सांस में दिक्कत हो जाती है। तो नींद के विकारों में ये सबसे कॉमन बीमारी है। तो इसमें क्या होता है बेसिकली कि जो है हमारा ऊपर का सांस का तंत्र, जो गले वाला भाग होता है, ये जो है सोते हुए जो है बंद हो जाता है, बंद हो जाता है। तो इस बीमारी के बारे में हम ये बताना चाहते हैं। कुछ बताने के पहले कुछ शब्दों का मैं आपको आपको ज्ञान देना चाहूंगा। एक शब्द है एपनिया, सेकेंड होता है हाइपोपनिया। तो एपनिया का मतलब, एपनिया जो होता है शब्द होता है, इसका अंग्रेजी मतलब है सांस रुक जाना। तो हम लोग जब पेशेंट का स्टडी करते हैं डायग्नोसिस के लिए तो हम लोग उसका ग्राफ बनाते हैं सांस का। उसमें हमें जो इवेंट दिखता है कि भाई ये इवेंट में सांस जो है 10 सेकंड के लिए बंद हो गई है, पर आदमी की छाती चल रही है और आदमी सांस लेने की कोशिश कर रहा है। इन शॉर्ट, आदमी सांस लेने की क्षमता रहा है। उस इवेंट को हम लोग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया लेबल कर देते हैं। अगर मान ली सांस बंद हो गई और आदमी ने अपने एफर्ट भी बंद कर दिए तो उसको हम लोग सेंट्रल स्लीप एपनिया बोलते हैं। मतलब वो एक न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है जिसमें कि जो है सिग्नल भी नहीं आते हैं और आदमी जो है सांस लेने की कोशिश भी नहीं करता है। लेकिन कॉमन टर्म ये है कि एपनिया मतलब सांस जो है पूर्णतया 10 सेकंड के लिए रुक जाती है।
हाइपोप्निया एक और टर्म है जिसमें हमें ये बताया जाता है कि सांस जो ले रहा है आदमी, मान लीजिए कि पहले नॉर्मल सांस का कर, मान लीजिए नॉर्मल सांस का कर पहले मैं आपको एक दर्शाता हूँ डायग्राम की वजह से। पहले सांस ऐसे आ रही थी, जब हाइपोप्निया होता है तो ये सांस घटकर कम से कम 30% घटे, और साथ में जो हम लोग पथ में लगाते हैं वो जो है 4% कमी रजिस्टर करे, तो हम मानते हैं, या ये 50% ज़्यादा कम हो जाए और जो ऑक्सीमीटर है वो 3% ज़्यादा जो है कमी जो है दर्ज करे, या तो आदमी ईजी में या दिमाग के जो ऊपर लगाते हैं हम लोग ईजी, उसमें जो है आदमी दिख जाएगा आदमी उठ जा रहा है। तो ये तो चीज़ है। ऑब्स्ट्रक्टिव वर्ड में आपको पहले समझा चुका हूँ कि मतलब सांस के अवरुद्ध होने के समय भी जो आदमी जो है सांस लेने की कोशिश करता है, अगर छाती चलती है इसलिए, तो उसको ऑब्स्ट्रक्टिव इवेंट बोला जाता है। इसमें एक हम लोग बोलते हैं इवेंट आता है रेस्पिरेटरी एफर्ट लेवल लॉसेस। इसमें क्या होता है कि आदमी जो है नाक के अंदर जो हवा ले नहीं पा रहा था वो फ्लैट हो जाता है, ठीक है, लेकिन जो है कम होने के बाद ये इतना कम नहीं होता है कि जो है हमारा क्राइटेरिया इसका मीट हो जाए, हाइपोप्निया क्राइटेरिया मीट हो जाए। लेकिन क्या होता है, आदमी की सांस की कोशिश कर आदमी जो है उड़ जाता है, ठीक है, तो इसको हम लोग रेरा बोलते हैं। ये आपको ज्ञात होगा, हमारे रामायण में कुंभकर्ण जी थे जो 6 महीने सोते थे और 6 महीने खाते थे। उनको एक आशीर्वाद था शायद, उस कारण ये करते थे। लेकिन इनके जितने भी पिक्चरों में दिखाया गया है, एक मोटा ताजा कुंभकर्ण होता है जो कि खराटे बहुत लेता है। तो ये एक प्रॉब्ली इनको शायद स्लीप एपनिया था, जो कि उस समय शायद डायग्नोज नहीं हो पाया, या रामायण में इसका कोई मेंशन नहीं है। लेकिन मैं ये बताना चाहूँगा कि ये बीमारी इनफैक्ट बहुत कॉमन है। एक बहुत सारे शोध हुए, इस शोध में हमें पाया गया इस बीमारी से करीबन 58% पुरुष तक ग्रसित हो सकते हैं। अच्छा, ये आंकड़े जो है ये पश्चिमी कंट्रीज में के आधार पर है। हमारे भारत में जो आंकड़े लिए गए हैं उनका जो इसमें औसतन प्रतिशत 3.6 या 5 या 2% के आसपास है, ठीक है। तो ये कम क्यों है? ये 50% दिखा रहा है वेस्टर्न कंट्रीज में, इंग्लैंड में, और यहाँ कम दिखा रहा है। इसका रीजन ये है कि हमारे समाज में, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, क्या आपको कराटे आते हैं? क्या आपको पता है बात ये? बहुत लोगों को तो पता भी नहीं होगा शायद। जो हमारे बेसिकली 50 से 60 के दशक में पैदा हुए जो लोग हैं उनको तो आभासी नहीं की बीमारी भी है। जबकि मैं बता दूँ, सबसे तकलीफ उन लोग को है जो कि इस समय 50 प्लस है, 60 प्लस है। कारण ये है क्योंकि बुढ़ापे के साथ साथ जो है ये जो गले की जो मांसपेशी है ये बहुत ढीली पड़ जाती है, और उसके ढीली पड़ने के कारण जो समस्या है ये बढ़ जाती है। यंग लोग जो मेरे एज ग्रुप में 40 प्लस, उनमें समस्या शुरू होती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है समस्या जो है बढ़ती चली जाती है। यंग लोगों में जल्दी समस्या नहीं होती है, लेकिन जो मोटे होते हैं या जिनका जो गले का अंदर संरचना प्रगति जो है ऐसी है, जीभ बड़ी है या टॉन्सिल बड़े हुए हैं, उनमें ये समस्या अधिकतर पाई जाती है। आज की शैली में आपने शायद कुछ दिन पहले पेपर पढ़ा होगा जिसमें आईसीएमआर का अनुसंधान था कि डायबिटीज जो है हर एक नवे भारतीय को ग्रसित कर रही है। तो आपको जानकर शायद आश्चर्य होगा कि इन मरीजों को डायबिटीज और हाइपरटेंशन इस बीमारी के कारण ही हो जाता है। ये आगे देखेंगे कैसे होता है, और पहले जानेंगे कि बीमारी में होता क्या है, इसमें होता क्या है, ऐसा सांस अवरुद्ध होती क्यों। तो ये एक और टेबल है जो मैंने अलग अलग पेपर से बनाया गया है। इसमें ये दिखाया गया है कि भाई कितने लोगों को इंडिया में है, पर इंडिया में जो है फॉरेन के मुकाबले में कम है। पर शायद इसलिए है, मेरे अनुमान में इसलिए है कि लोगों को इसकी जानकारी नहीं है और लोग इसके ट्रीटमेंट के लिए कोई कदम नहीं उठा रहे हैं। जैसे मुझे याद है जब मैं एमबीबीएस कर रहा था उस समय में डायबिटीज एक नई बीमारी थी,
उस वक्त भारत टीबी और मलेरिया और डेंगू से जूझ रहा था, और डायबिटीज एक नई बीमारी थी जिसका इलाज अलग प्रकार से किया जा रहा है। आज के परिवेश में एक नॉर्मल बीमारी है और सब लोग घर पे पेन से या इंसुलिन पेन से अपना इलाज कर लेते हैं। खैर, इस बीमारी में क्या मिलता है, अगर हम स्टडी करें, बहुत से स्टडीज हुई हैं, इसे मालूम पड़ता है इस बीमारी के लोगों को हाइपरटेंशन, हार्ट फेलियर, डायबिटीज और एंजाइना और हार्ट अटैक की संभावना अत्यधिक रहती है। कई शोधों के आधार पर यह भी मालूम पड़ा है कि ऐसे मरीजों को ब्रेस्ट कैंसर, प्रोस्टेट कैंसर और विभिन्न तरह की मानसिक बीमारियां जैसे डिप्रेशन और इनफैक्ट मेमोरी लॉस, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस, अत्यधिक क्रोध, आपने सुना होगा रेज, रोड रेज, ये लोग जो होते हैं बहुत हद तक जो है जल्दी गुस्सा हो जाते हैं और जो है राशनल डिसीजन लेते हैं। इन लोग के ड्राइविंग एक्सीडेंट बहुत होते हैं। अभी बीमारी उन लोगों में अत्यधिक पाई जाती है, जैसे कि पुलिसमैन है या वॉचमैन है या ट्रक ड्राइवर है जो रात भर उठते हैं। इन लोगों में क्या होता है कि भाई हाइजीन पुअर होता है, सोते टाइम पे नहीं है, जब सोते हैं तो थकान रहती है, नींद पूरी भी नहीं होती। इस कारण इनमें बीमारी बनने की संभावना ज्यादा रहती है। आइए समझते हैं बीमारी होती है। तो देखिए, हम समझने की कोशिश करते हैं कि जब हम सांस खींचते हैं, देखिए सांस खींचने में फेफड़ा है और ऊपर हेड है। तो बेसिकली होता क्या है, बात समझिए, सांस खींचने में छाती फुला रहे हैं तो एक नेगेटिव प्रेशर जो है अप्लाई हो रहा है पूरे एयरवे में। तो जो ये नेगेटिव प्रेशर होता है, ये जो होता है पूरे एयरवे के अंदर में मेंटेन रहता है। ये नेगेटिव प्रेशर पे मेंटेन है। ये खुला कैसे हुआ है? ये खुला ऐसे हुआ है कि हमारे गले में मांसपेशी है, इसके जो है अंदरूनी जो है स्ट्रेंथ के कारण, इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसल्यूनर प्रेशर, इसके कारण जो है खुला होता है। जब ये प्रेशर, ट्रांसल्यूनर प्रेशर, जो कि जब जब अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर से कम रहता है तो ये नली खुली रहती है। एक संभावना ये होती है जब मान लीजिए कि ऊपर का प्रेशर, ऊपर की नली, सांस नली, दो प्रकार सांस नली, एक नाक के अंदर आ रही है और एक गले के नीचे जा रही है। तो जो ऊपर की सांस नली का जो प्रेशर है वो तो जो है क्लोजिंग प्रेशर से ज्यादा है, पर नीचे का सांस नली का प्रेशर जो है ये जो है क्लोजिंग प्रेशर के आसपास है, तो खराटे होते हैं, तो इसमें आवाज आती है। ठीक है, तो एक सिचुएशन ऐसी भी है जिसमें कि जो ऊपर और नीचे दोनों का जो प्रेशर है वो जो है क्रिटिकल प्रेशर से कम रहता है। इसमें जो है पूरा सांस नली बंद हो जाती है और आप जो है सांस ले नहीं पाते हैं। आइए देखते हैं क्या होता है। तो हर चीज को एक्सप्लेन करने के लिए मॉडल किए गए हैं। तो ये स्टार्लिंग प्रिंसिपल था, रेजिस्टर मॉडल था, ये बनाया गया था स्टार्लिंग में। ठीक है, इसमें क्या था, देखिए ऊपर की नली है जो नाक से आ रही है, बीच का गला है, ये नीचे का भाग है। तो बी में क्या होता है कि बेसिकली इसमें क्या हो रहा है कि सांस नली बंद हो गई। क्यों? क्योंकि जो ऊपर का प्रेशर और नीचे का प्रेशर है वो दोनों ही जो है क्रिटिकल प्रेशर से कम है। इसमें सांस बंद हो गई, यानी कि एपनिया हो गया। सी में देखिए क्या होता है, सी में क्या हो रहा है कि ऊपर का प्रेशर जो है वो क्रिटिकल प्रेशर ज्यादा है, इसमें सांस की नली जो है टेम्परेरी बंद होती है और फिर जो है खुल जाती है क्योंकि नीचे का प्रेशर कम होता है। इसको हम लोग खराटे बोलते हैं। और नॉर्मल सी में क्या होना चाहिए, जिसमें कि दोनों खुले होते हैं। ये समस्या बच्चों को भी होती है, बड़ों को भी होती है और वृद्धों को भी होती है। अमूमन 6 बच्चों में दिक्कत ज्यादा पाई जाती है और वृद्धों में दिक्कत ज्यादा पाई जाती है, और यंग एज में दिक्कत शायद कम हो अगर आपका वेट नॉर्मल है। तो देखिए होता क्या है, इसमें होता क्या है। पहले तो देखिए ऐसा होता है कि जो आदमी जो है अपर एयरवे जो है, इसका जो है मतलब जो है जो आपका मान लीजिए कि जो जहां पे आपका बोलने का तंत्र है उसके ऊपर का भाग जो है धीरे धीरे बंद होता है और
उसके बंद होने से जो होता है, आपको जो बीमारी होती है उसको होते हैं अपसेट आती है। इससे क्या होता है, जैसे सांस का रास्ता अवरुद्ध होता है तो शरीर क्या करता है, दिमाग उसको निर्देश देता है कि भाई सांस नहीं आ रही है, सांस लेने की कोशिश करो। उससे क्या होता है, सांस लेने के जो एफर्ट्स है वो बढ़ जाता है, आदमी जो है नींद में छटपटाने लगता है। ऐसा क्यों होता है, खून में जो है ऑक्सीजन गिर जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। जब ऐसा होता है, हमारे ब्रेन के नीचे हिस्से में जहाँ मेडुला होता है, वहाँ कुछ रिसेप्टर्स होते हैं, वो एक्टिवेट हो जाते हैं। अब वो सिग्नल करते हैं हमारे गले में। इनके गले होने से क्या होता है कि जो है आपका दिमाग उठ जाता है, सिग्नल भेजता है गले में, और जो गला है वो खुल जाता है। उसकी वजह से जो आदमी सांस लेता है और फिर से नींद सो जाती है। लेकिन चूंकि अंदर का प्रेशर कम था, क्यों, क्योंकि भाई आदमी के अंदर में कोई प्राकृतिक कोई कोई एयरवे नैरो था या आदमी मोटा था, विभिन्न चीजों के कारण जो है वो फिर से गिरता है प्रेशर और फिर से साइकिल रिपीट करता है। समझे आप? तो इसमें दोनों चीजें हैं, एक तो आदमी की प्रकृति कैसी है, दूसरा कुछ लोग बहुत सेंसिटिव भी होते हैं। जैसे आपने देखा होगा नींद में बहुत लोग जो है तुरंत उठ जाते हैं, आप हल्का सा बोलोगे तुरंत उठ जाते हैं। उन लोग को समस्या ये ज्यादा रहती है। कारण ये है, उन लोग जैसे ही डिस्टर्ब होता है ऑक्सीजन का, उनका दिमाग उठ जाता है। समस्या ये नहीं कि दिमाग उठ रहा है, समस्या ये कि दिमाग बार बार उठ रहा है, तो सो ही नहीं पा रहे हैं आप, और ना सोने के कारण जो है सारी दिक्कतें, सारी बीमारियां आपको होगी। नींद एक जरूरी चीज है, और नींद में पूरा ना हो तो आदमी को विभिन्न समस्याएं हो जाती है। तो इससे क्या होता है, समझने की कोशिश करते हैं क्या होता है। तो देखिए, मेन इवेंट क्या होता है कि जब नींद आ रही है हमें, उसके बाद सांस सूख जा रही है, एपनिया हो रहा है, इससे ऑक्सीजन घट रही है। ठीक है, अब जो ऑक्सीजन घटती है तो ये हमारा एक प्राइमरी इवेंट होता है। इससे समस्या उत्पन्न होती है। क्या समस्या होती है कि भैया एक तो हार्ट पे लोड पड़ता है। ठीक है, हार्ट पे लोड पड़ता है, इससे जो है हार्ट रेट नॉर्मल होती है। ये कैसे मालूम पड़ता है कि आपको हो रहा है? कुछ लोग कहते हैं हम सोते हैं और सो के उठ के हम बाथरूम चले जाते हैं। तो क्या ये विचार किया आपने कि ऐसा क्यों हो रहा है? बार बार बाथरूम जाना जो है नॉर्मल नहीं है। इनफैक्ट हमारे विज्ञान में, अगर आप रात्रि में 30% से ऊपर यूरिन बना रहे हैं दिन का, दिन में जितना यूरिन बनाते हैं उसके 30% यूरिन बना रहे हैं, तो ये उसको नॉक्टूरिया बोला जाता है। इसका मतलब ये है कि आपके शरीर में हार्ट में लोड पड़ रहा है, जिसको काउंटर करने के लिए एक हार्मोन बनता है, जिससे कि आपको ये पेशाब आती है, ताकि हार्ट का लोड कम हो जाए। शायद आपको पता हो, कुछ लोगों को पता हो, जब हार्ट फेलियर होता है तो एक दवा होती है, इलास्टिस दी जाती है, जिससे कि शरीर का पानी निकलता है बाहर। तो सिमिलर सिचुएशन होती है, सोते हुए पानी जमा जाता है, उसको निकालने के लिए आपको उठ के पेशाब जाना पड़ता है। अब बहुत लोगों को जो है रात में होता है, ये मालूम नहीं होता है। तो उसके अलावा क्या होता है, कुछ लोगों में जो होता है हार्ट रेट बहुत कम हो जाता है। आपने सुना होगा पप्पी लेडी जी की मौत हो गई थी, मृत्यु हो गई सोते होते, वो खराटे के पेशेंट थे, शायद उसमें ऐसे ही कुछ हुआ होगा। दूसरा जो है, हमारे जो लंग्स के अंदर जो ब्लड होती हैं, उनकी भी जो नसें हैं वो पतली हो जाती हैं। इसके कारण कई बार जो है दिल का धड़कन का हिस्सा भी फेल कर जाता है, और इस सब होने के कारण जो है बीपी जो है आदमी का बढ़ जाता है। तो अगर आप देखें 40 ईयर से पुरुष जिसको बीपी हो रहा है और शायद इतना मोटा भी नहीं है, तो शायद कोई समस्या हो रही है। इनफैक्ट हम लोग जो स्केल करते हैं यूज, उसमें हम लोग 40 ईयर मेल जो खराटे आते हैं और उसको ब्लड प्रेशर है, उसको हम लोग हाईली सस्पिशियस मानते हैं कि उसको ही बीमारी हो रही है। अब आगे चले और हम उस पर आते हैं कि अब जब नीचे ऑक्सीजन क्या होता है, अब होता है कि ब्रेन जो है उठ जा रहा है, ये ग्रुप 2 हो गया। अब ये प्रॉब्लम ब्रेन में आ रही है। अब ब्रेन में क्या आ रही है भाई, आप उठ जा रहे हैं, उठ जा रहे हैं तो नींद पूरी नहीं हो रही, सुबह होते थकान रहती है, नींद आती है, कोई कार्य कर नहीं पाते हैं, टीवी देखते हैं, मोबाइल देखते हैं, सो जाते हैं। कुछ लोग की समस्या इतनी होती भाई ड्राइव कर रहे हैं, सो गए, एक्शन में। तो उस स्थिति में इलाज करना अनिवार्य होता है।
और इससे क्या होता है कि आदमी जो है उसकी पर्सनैलिटी बदल जाती है, गुस्सा करने लगता है, एंग्री हो जाता है, एंग्री यंग मैन बन जाता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है। आप भूल लगते हैं अरे चाबी कहाँ गई, ये कहाँ गया, वो कहाँ गया। इस सब का कारण जो है ये बीमारी है। कुछ लोग के रात में पैर मारने की हैबिट भी होती है। उसके बाद आदमी फिट हो जाता है, ये साइकिल रिपीट करता है। तो देखिए हार्ट और ब्रेन ये दो मेन ऑर्गन इससे जो है विकसित हो जाते हैं। और बाकी जो है धीरे धीरे चीजें डैमेज होती हैं, जैसे पैंक्रियास डैमेज हो जाता है। तो पैंक्रियास में क्या होता है कि जो है डायबिटीज आता है पेशेंट को, फिर कैंसर चीजें, पर कैंसर कैसे होता है ये भी जानना बहुत जरूरी है। देखिए जब ऑक्सीजन की कमी होती है तो बॉडी में कुछ हार्मोन सीक्रेट होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं एंजियोजेनेसिस फैक्टर्स। तो ये फैक्टर जो होते हैं नॉर्मल सीक्रेट नहीं होते हैं, लेकिन खून में ऑक्सीजन की कमी से ये फैक्टर्स अत्यधिक मात्रा में बनने लगते हैं। ये फैक्टर वही है जो कैंसर को ग्रो करने में मदद करते हैं। तो इसके कारण कैंसर की समस्या भी होना संभव है। अब मैं आपसे माफी चाहूंगा कि अब मैं ये लेक्चर ही समाप्त कर रहा हूं और आगे का भाग मैं पार्ट 2 में कवर करता हूं। धन्यवाद आपका समय देने के लिए। कोई क्वेरी हो तो नीचे मेरा ईमेल आईडी लिखा है, उस पर आप मुझे संपर्क कर सकते हैं।